सुबह सुबह तैयार होने के बाद भाई हमने पी चाय। चाय पीने के बाद भाई गर्मा गर्म चाय पीने के बाद हम हुए जाने के लिए बाहर तैयार। 4 बज चुके थे। मैं अपने दोस्त के साथ चला गया था भाई बाहर घूमने। घूमा, थोड़े गेड़ी शेड़ी मारी भाई हमने। उसके बाद हम गए अपने एक दोस्त और के घर। उसके बाद मैं गया मंदिर। मंदिर से आते समय भाई हमने बोले बस एक ही चीज़ मांगी, तुम्हें भी पता है क्या मांगा है। उसके बाद भाई मैंने बन गया हमारा पिज़्ज़ा का प्लान। पिज़्ज़ा लेने के बाद भैया आ चुके थे पिज़्ज़ा वाले। पिज़्ज़ा लिया भाई, खाया, देखो मस्त था भाई, कितना मस्त लग रहा नहीं। उसके बाद भाई रात होगी, घर जाने की तैयारी करी, यहाँ से भी कुछ खा पी के निकले।